ये शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि अपने मोबाइल के डायल पैड में कीबोर्ड का साउंड कैसे चेंज करें, और आपको बताऊंगा कि फुल स्क्रीन मोबाइल को कैसे लाए रेडमी 6A को। सबसे पहले आना है आपको फ़ोन के डायल पैड में। उसके बाद यहाँ 3 डॉट पे क्लिक करना है नीचे। अब आना है आपको एडवांटेज सेटिंग में नीचे। उसके बाद ऊपर क्लिक करना है डायल पैड टच टोन्स, इस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको जाना है टोन्स में। यहाँ पर ही आपको मिलेगा पियानो कीज, इस पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको बैक चले आना है। अब आप देख सकते हैं कि मेरा फोन का डायल पैड का साउंड अलग है। अब मैं आप लोगों को बताऊंगा कि रेडमी 6A को फुल स्क्रीन कैसे करें। तो आपको बैक चले आना है। बैक चले आने के बाद आपको जाना है पहले जाना आपको सेटिंग में। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करना है। नीचे आपको मिलेगा फुल स्क्रीन डिस्प्ले, इस पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ मिलेगा आपको फुल स्क्रीन गारंटेड, इस पे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ लर्न पे क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद एक बार और लर्न पे क्लिक कर दीजिएगा। उसके बाद जैसा आपको बताएगा वैसा कीजिए। देखिए ऊपर करने के लिए बोल रहा है, आप ऊपर कीजिए। उसके बाद एक बार और कीजिएगा, थोड़ा देर रखिएगा ऊपर ही। आई एम डन पे क्लिक कर दीजिएगा। अब हो गया, आप देख सकते हैं मेरा मोबाइल फुल स्क्रीन हो गया, आप देख सकते हैं। तो मिलते हैं हम आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।